दुनिया में हर बंदे को अपना घर चाहिए, गाड़ी चाहिए, बैंक बैलेंस चाहिए, स्टेटस चाहिए। जो दूसरे के पास है वो भी उसे चाहिए। लेकिन पते की बात पता क्या है? जब ये जिंदगी हमारी अपनी नहीं है तो ये चीज़ें कैसे हमारी अपनी हो सकती है। सो खुश रहना ज़्यादा ज़रूरी है।